हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपको पेपर मेशी वॉच बनाना बताऊंगी। मैंने यहाँ पर एक सेट जी का कटआउट लिया है एमडीएफ का। इसमें हमें पेपर मेशी, प्राइमर, फेविकोल, कुंदन, कलर, वार्निश चाहिए। सबसे पहले हम इसमें फेस की स्केचिंग कर लेंगे। स्केचिंग आप यूट्यूब पर किसी भी साइट पर जाकर सीख सकते हैं। हमने यहाँ पर ये स्केचिंग कर ली है और पूरी ड्रेस की डिज़ाइन दे दी है। अब हम यहाँ पर हेयर बनाएंगे। पहले हमने फेविकोल लगाया है और फिर पेपर मेशी लगाकर यहाँ पर पानी से फिनिशिंग देंगे। अब हम कोई नुकीली चीज़ से हेयर का लुक दे देंगे। यहाँ पर मैंने ईयर्स के लिए जगह छोड़ दी है। अब हमने क्ले से लंबी लंबी लाइनें बना ली और सेठ जी को पगड़ी का लुक देंगे। लाइन लगाकर पेन से इसमें डिज़ाइन बना देंगे। अब हम यहाँ पर डाई लगाकर आउटलाइन ड्रॉ करेंगे और वॉच की डिज़ाइन बनाएंगे। अब चारों ओर हमने क्ले की लाइन बनाकर चाकू से तिरछी काट लेंगे। और ऐसे ही हम पूरी वॉच और कटआउट डिज़ाइन बना लेंगे।
इसको 6-7 घंटे सूखने देना है। इसे हमें धूप में नहीं सुखाना है। पूरी तरह सूखने के बाद इसमें प्राइमर लगा लेंगे। नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको कलर और डेकोरेशन करना सिखाऊंगी। थैंक यू, बाय बाय।